हेलो दोस्तों, यहाँ पर शूटिंग चल रही थी, तभी अचानक रस्सी टूटने लगती है। किसी को पता नहीं था कि असल में किसी ने चोरी छिपे रस्सी को काट दिया था। देखते देखते रस्सी पूरी तरह टूट जाती है और एक्टर नीचे गिरने लगता है। ये सब देखकर वहाँ मौजूद लोग डर के मारे चिल्लाने लगते हैं। उधर जिन्होंने रस्सी काटी थी वे दोनों खुश हो जाते हैं क्योंकि उनकी चाल सफल हो गई थी। लेकिन तभी वहाँ मौजूद एक लड़की अपनी दिव्य शक्ति से उस लड़के को हवा में ही रोक देती है। यह देखकर सभी लोग हैरान रह जाते हैं। लड़की को अचानक अपने दादाजी की बातें याद आती है और वह अपनी दिव्य शक्ति का इस्तेमाल करके हवा में उड़कर लड़के को धीरे धीरे नीचे उतार देती है। यह सब देखकर मौजूद लोग उसके सामने झुक जाते हैं। तभी लड़की को फिर दादाजी की वो बातें याद आती हैं कि सबकी याददाश्त मिटा देना। लड़की पास पड़ी एक हथौड़ी उठाती है और सबको मारकर बेहोश कर देती है। फिर वह अपनी शक्ति से सबकी याददाश्त मिटा देती है। इतने में एक आदमी को थोड़ा अजीब लगता है और वह बोल उठता है, अरे यार, ये तो शूटिंग चल रही थी, अब आगे क्या होगा? आगे जानने के लिए वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।